आरती जब भी हम भगवान की करें, लोगों को आरती करना कम लोगों को आता है। आरती जब हम करते हैं तो लोग ऐसे ऐसे करते हैं, ऐसे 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 नहीं। जब भी आरती करें तो आरती ऐसे करें, जब भी आरती करें तो ऐसे ले जाके ऐसे, फिर ऐसे। जैसे हम ओम बनाते हैं ना, ओम की आकृति की आरती होती है, ऐसे करके फिर ऐसे ऊपर, फिर नीचे की तरफ 2 बार ऐसे, 1 बार आएगी, फिर मतलब जितनी बार आरती होगी ओम। हमें 3 बार चरणों की आरती करनी चाहिए भगवान की, 4 बार भगवान की कमर की आरती करनी चाहिए, 7 बार भगवान के मुख की आरती करनी चाहिए, और संपूर्ण शरीर की फिर